गाइस मैंने बनाया है एक है स्टडी गेम और इसके साथ खेलने में बहुत ज्यादा मजा आता है। इसको बनाने के लिए मैं यूज करूंगा कार्डबोर्ड और इसको काट के मैंने इस तरीके का बनाया है। उसके बाद कुछ कॉपर लेकर इसको ऐसा तेरा मेरा कर दिया और हाँ ऊपर का इंसुलेंट को जरूर से हटाना पड़ेगा। उसके बाद कार्डबोर्ड के अंदर 2 होल करके लगा लेता हूँ ग्लू के मदद से और अभी ये देखने में इस तरीके का लग रहा है। और अभी मैंने लिया है एक छोटा सा बजर, इस पे अच्छे से ग्लू लगा के चिपका देता हूँ और बजर का एक वायर को मैंने कॉपर वायर पे सोल्डरिंग कर दिया। उसके बाद गाइस कोई भी 5 वोल्ट का बैटरी लो और बैटरी का एक वायर को बजर पे लगा दो और बाकी बचा रहा हमारे पास बस एक वायर और यहाँ पे मैंने कॉपर वायर से इस तरीके का बना लिया। जब भी ये कॉपर वायर से टच होगा तो ऐसा आवाज होगा। लेकिन गाइस इससे खेलने का तो मैंने बहुत कोशिश किया पर मुझसे खेला ही नहीं जा रहा। गाइस वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना।